बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज बुध 14 जुलाई के रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट पेश खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं कहीं गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। तमाम सूबों और इलाकों और शहरों की बात की जाए तो आज बुध 14 जुलाई से जुमा 17 जुलाई तक यानी आइंदा 3 रोज़ ज़्यादा शिद्दत के साथ मानसून की बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। इस दौरान कराची समेत सूबा सिंध के ज़्यादातर इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश होगी, जबकि कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान में भी ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। पंजाब में बारिशों का ज़्यादा ज़ोर है। सुबह पंजाब के बलाई, वस्ती और मगरबी अजला और मशरकी इलाकों में दीगर हिस्सों की निस्बत थोड़ी और कम बारिश होगी। नाजरीन, तैयारी मुकम्मल रखें, ईद से पहले धुआंधार बारिशों का एक और सिलसिला पूरे मुल्क में आ रहा है। आज महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज बरोज़ बुध 14 जुलाई के रोज़ मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मतला जुज़वी आबरालूद रहने के अलावा कश्मीर, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, बलोचिस्तान और सिंध में वक्फे से बारिश का इम्कान है। इसी दौरान इस्लामाबाद, पंजाब, कश्मीर और खैबर पख्तूनख्वा में बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश की तवक्को है। सुबह पंजाब के मौसम पर बात की जाए तो सुबह पंजाब के इलाकों सियालकोट, नारवाल, गुजरात, गुजरांवाला, लाहौर, सरगोदा डिवीज़न, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, मियांवाली, मुल्तान डिवीज़न, बहावलपुर, बहावलनगर में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी दौरान डेरा गाजी खान के बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। आज मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद के इलाकों एबटाबाद, हरीपुर, मनसहरा, बुनीर, शांगा, स्वात, बन्नू, डेरा इस्माइल खान, वज़ीरिस्तान, चारसदा, स्वाबी, मर्दान, नौशहरा, पेशावर, कोहाट, कड़क के ज़्यादातर इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी दौरान कहीं मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। सूबा सिंध पर बात की जाए तो ज़्यादातर बलाई और वस्ती इलाकों में मतला जुज़वी आबरालूद रहने के साथ साथ मीरपुर खास, सखर, लारकाना, नवाबशाह, सांगड़, हैदराबाद, उमरकोट, चट्ठा, थर पारकर, दादू और कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। तो ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट। ऐसी ही अपडेट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। अब दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।